بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين محمد وآله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان ودعا بدعوتهم إلى يوم الدين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون وقال يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون وقال أم كنتم شهداء إذ حضر يعقوب الموت إذ قال لبنيه ما تعبدون من بعدي قالوا نعبد إلهك وإله آبائك إبراهيم وإسماعيل وإسحاق إلها واحدا ونحن له مسلمون وقال وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا وقال النبي صلى الله عليه وسلم إذا مات الإنسان انقطع عمله إلا من ثلاث صدقة جارية أو علم ينتفع به أو ولد صالح يدعو له وقال النبي صلى الله عليه وسلم أيضا إن الرجل لترفع درجته في الجنة فيقول أنى لي هذا فيقال باستغفار ولدك لك أو كما قال عليه الصلاة والسلام محترم حضرات میں نے آپ کے سامنے قرآن کریم کی چند آیات کی تلاوت کی یہ نشست یا یہ جلسہ اس لحاظ سے بڑا مبارک ہے کہ اس کی نسبت قرآن کریم سے ہے کیونکہ یہ ان حفاظ کی دستار بندی کے سلسلے میں منعقد ہو رہا ہے جنہوں نے یہاں پر حفظ مکمل کیا ہے جیسا کہ حدیث شریف میں آتا ہے کہ خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ تم میں سب سے بہتر وہ ہے جو قرآن کریم کی تعلیم دے اور قرآن کریم کی تعلیم حاصل کرے تو جب قرآن کریم کی تعلیم دینے اور قرآن کریم کی تعلیم حاصل کرنے والے کو سب سے بہتر قرار دیا گیا تو اس جلسے میں جو قرآن کریم سے نسبت رکھتا ہے اس جلسے میں شہید ہونے والوں کو بھی سب سے بہتر قرار دیا جائے گا تو آپ حضرات اس لحاظ سے بڑے مبارک ہیں اور مبارک باد کے مستحق ہیں کہ اپنا کام چھوڑ کر اپنی ضروریات کو چھوڑ کر ان کو نظر انداز کر کے بہت سی مصروفیات یقیناً آپ کی رہی ہوں گی لیکن عام آپ نے ان مصروفیات کو نظر انداز کیا اور قرآن کریم کے اس رشتے سے اور اس تعلق سے اور اس نسبت سے اس جلسے میں حاضری کو ضروری سمجھا اسی طرح میں ان طلبا کو بھی مبارکباد دینا چاہوں گا جنہوں نے یہاں پر حفظ قرآن مکمل کیا اور اس سے پہلے میں دعا کرنا چاہوں گا اور آپ سب دعا کریں اس اللہ کی نیک بندی کے لیے یعنی ڈاکٹر توکل حسین صاحب رحمۃ اللہ علیہ کی والدہ کے لیے جنہوں نے 1937 میں اپنے ذاتی پیسے سے اس مدرسے کا آغاز کیا اور یہ ان کے اخلاص کی برکت ہے اور اس کا یہ نتیجہ ہے کہ آج یہ مدرسہ اس شکل میں آپ دیکھ رہے ہیں اور نہ جانے کتنے حفاظ یہاں سے فارغ ہو کر نکل چکے ہیں جو آج ان کے کام آ رہے ہوں گے تو ہم سب کو ان حضرات کے لیے جنہوں نے اس مدرسے قیام میں حصہ لیا اور آج اس کا انتظام سنبھالے ہوئے ہیں جو جا چکے ان کے لیے دعائیں مغفرت کریں اور جو موجود ہیں ان کی صحت کے لیے دعا کریں اور وہ ان کی درازی کے لیے دعا کریں یہ ان کا ہم پر حق ہے تو میں اپنے طلبہ سے یہ کہنا چاہوں گا کہ ابھی جو پہلی آیت میں نے پڑھی کہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے ہم نے اس قرآن کو نازل کیا اور ہم ہی اس کی حفاظت کریں گے سوچنے کی بات یہ ہے کہ قرآن کریم اللہ نے نازل کیا اور اللہ ہی تعالیٰ اس کی حفاظت کا اعلان کر رہا ہے اور اس کی حفاظت کا وعدہ فرما رہا ہے اور حفاظت کے لیے اس نے ہمارے سینوں کو منتخب کیا
अल्लाह ताला कुरान करीम की हिफाजत के लिए अपने किसी भी मखलूक का इंतखाब कर सकता था, वो फरिश्तों से हिफाजत करा सकता था, वो पहाड़ों से हिफाजत करा सकता था, वो शेर और चीते से भी हिफाजत करा सकता था, वो मछलियों से हिफाजत करा सकता था, जिन्नातों से हिफाजत करा सकता था, लेकिन अल्लाह ताला ने अपनी तमाम मखलूकात में इंसान का इंतखाब किया अपनी इस आसमानी आखिरी किताब की हिफाजत के लिए, और उन इंसानों में आपका इंतखाब किया उस कुरान करीम की हिफाजत के लिए। तो कुरान करीम की हिफाजत का जरिया अल्लाह ताला ने उन इंसानों को बनाया जिनके सीनों में आज कुरान करीम महफूज है, और अगर कुरान करीम सीनों में महफूज न होता तो शायद उसकी हिफाजत उतनी आसान न होती। न जाने कितनी कोशिशें की गई कुरान शरीफ को मुहर्रफ शक्ल में तबाह कराकर छपा कर तफसील कराने की, ताकि लोग शुबे में पड़ जाए कि कौन सा कुरान करीम असली है। ऐसे बहुत से मौके आए कि जहाँ पर ये कोशिशें हुई, लेकिन हुफ़ाज़े कराम के सीनों में जो कुरान करीम महफूज था उससे उनकी यहूदियों की नसारा की और जो दूसरे इस तरह के लोग रहे हैं जिन्होंने हमेशा इस्लाम के खिलाफ साजिशें की हैं और इस्लाम को नुकसान पहुँचाने की कोशिशें की हैं, उनकी कोशिशें अल्लाह ताला ने नाकाम कर दी हमारे उन बच्चों के की बदौलत जिनके सीनों में कुरान करीम महफूज है। तो ये बच्चे इस लिहाज से बड़े मुबारक हैं कि अल्लाह ताला ने उनके सीनों का इंतखाब किया अपनी किताब की हिफाजत के लिए। इससे बढ़कर और बात कौन सी हो सकती है, और इससे बढ़कर शर्फ की बात और क्या हो सकती है, और इससे बढ़कर एहसास क्या मिल सकता है किसी को कि आसमान पर जो है, जो दुनिया का निज़ाम चला रहा है, उसने एक ऐसी मखलूक और उस मखलूक में भी 12 साल 13 साल के लिए बच्चे जिनका शोर भी पक्का नहीं होता, जिनके अक्ल भी पुख्ता नहीं होती, जिनका जिस्म भी कमज़ोर होता है, दिमाग भी कमज़ोर होता है, जो ठीक से बात नहीं कर सकते, जो दूसरी उर्दू हिंदी अंग्रेजी की किताबें नहीं पढ़ सकते, अल्लाह ताला ने उनको मुंतखब कर लिया और उनको तौफीक दी कि वो अपने सीनों में उसकी किताब को महफूज कर रहे हैं, जिस किताब के बारे में खुद अल्लाह ताला फरमाता है कि अगर ये कुरान करीम पहाड़ों पर नाजिल होता तो पहाड़ इसका वजन बर्दाश्त नहीं कर सकते थे, पहाड़ रेजा रेजा हो जाते, लेकिन आज छोटा सा बच्चा 12 साल का 13 साल का 14 साल का बच्चा पूरा का पूरा कुरान करीम अलिफ लाम मीम से लेकर बल्कि अलहमदो से लेकर सूरह नास अपने सीने में महफूज किए है और इस तरह सुनाता है जैसे कि वो देख के कोई किताब पढ़ रहा है। सो उसके वालिदैन भी मुबारक, उनके लिए भी बड़ा मुबारकबादी का ये मौका है और उन बच्चों के लिए भी मुबारकबादी का मौका है। हदीस शरीफ में आता है, उन बच्चों के लिए आता है कि अल्लाह के रसूल मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि युकाल लि साहिबिल कुरान इज़ा दखल जन्ना इक्रा फसअल फयक्रा व यसअल बिकुल आयत दरजा हत्ता यक्रा आखिर शैइन इंदहु, के कुरान करीम जिसके दिल के सीने में महफूज होगा उससे कहा जाएगा जब वो जन्नत में जाएगा कि पढ़ो और चढ़ते जाओ, वो पढ़ता जाएगा और चढ़ते जाएगा, यहाँ तक के वो इतना चढ़ेगा कि जब तक के उसकी आखिरी आयत जो उसको याद नहीं थी वो न पढ़ ले, यानी आखिरी आयत तक वो पढ़ता जाएगा और चढ़ता जाएगा। इसी तरह दूसरी रिवायत में आता है युकालु लिसाहिबिल कुरान इस तरह पढ़ो और चढ़ो और तरतील के साथ पढ़ो जिस तरह के तुम दुनिया में तरतील के साथ पढ़ते थे, और उसके बाद आपने फरमाया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो आयत होगी वही तुम्हारा जन्नत का ठिकाना होगा। और आसार में ये भी आता है कि कुरान करीम में जितनी आयात हैं उतनी ही जन्नत की सीढ़ियां हैं, उतने ही जन्नत के जीने हैं। तो कुरान करीम जिसको अच्छा याद होगा वो पढ़ता जाएगा तो जन्नत के बिल्कुल ऊपरी हिस्से तक पहुंच जाएगा। और वालदैन के लिए जो कहा जाता है कि उनको सोने का ताज पहनाया जाएगा जन्नत में, हीरो का ताज पहनाया जाएगा, ऐसा ताज जो दुनिया में आज तक किसी ने देखा नहीं होगा। और यहाँ तक आता है एक हाफिज़ कुरान को अल्लाह ताला यह हक देगा कि वो 10 आदमियों की सिफारिश करेगा जन्नत में जाने के लिए। तो ये एहसास है, ये शरफ है,
ये दौलत है जो आपके बच्चों में से जिसको भी हासिल हो गई उसका फायदा न सिर्फ ये बच्चे को होगा बल्कि उसके वालिदैन को भी होगा बल्कि पूरे खानदान को होगा। ये तो बात थी कुरान करीम की। अब जो मैंने कुछ आयतें आपके सामने पढ़ी हैं उन आयतों से की रोशनी में मैं ये गुजारिशात रखना चाहूँगा कि इन आयात में ये बताया गया है कि माँ बाप की क्या जिम्मेदारियाँ हैं अपनी औलाद के सिलसिले में, उनकी तालीम के सिलसिले में, उनकी तरबियत के सिलसिले में। इसी तरह औलाद पर माँ बाप के क्या हुकूक हैं, जिन हुकूक को अदा करना उनके लिए जरूरी है, क्योंकि यहाँ पर बांधे माँ बाप वालिद भी हैं और यहाँ पर बेटे भी बैठे हुए हैं। तो पहली आयत जो मैंने पढ़ी उसमें अल्लाह ताला फरमाता है, ए ईमान वालों, वो अनफुसकुम, बचाओ अपने को, वह अहलीकुम, और अपने घर वालों अपने बच्चों को, नारा काहे से बचाओ, आग से बचाओ, वकूदुहन नास, जिसका ईंधन लकड़ी नहीं होगी, ईंधन लकड़ी नहीं होगी, लकड़ी के तख्ते नहीं होंगे, वकूदुहन नास लोग होंगे, इंसान होंगे, उनके जिस्म होंगे, वल बिजार और पत्थर होंगे, यानी वो पत्थर जिनकी इबादत की जाती है खुदा की के बजाय, जिनकी पूजा होती है, जिनकी इबादत होती है, जिनकी परस्तिश होती है, परस्तिश होती है, वो पत्थर और उनको पूजने वाले इंसान वो उसका ईंधन बने। और उसके बाद फरमाया अलैहा मलाइकतुन गिलाज, और उस जहन्नम में जो फरिश्ते मुकर्रर होंगे जिनकी ड्यूटी होगी वो नर्म दिल नहीं होंगे कि आपको जब अजाब हो आप चीखेंगे, चिल्लाएंगे, रोएंगे, आहुबका का माहौल होगा, आप तड़प रहे होंगे, फरिश्तों को रहम आ जाएगा, वो थोड़ा सा हल्का कर देंगे, आपकी आँच कम कर देंगे, थोड़ी देर के लिए आपको हटा देंगे, ऐसा नहीं होगा। गिला अजुन शिदार, बड़े सख्त दिल होंगे, जरा भी जरा भी रहम उनको नहीं आएगा। ला यासून अल्लाह, सबसे बढ़कर कि वो तो अल्लाह ताला उनको जो हुक्म देगा उनको वो करना है, तो अल्लाह की तरफ से हुक्म का अज़ाब दिया जाए, इनके घुस मारे जाए, इनको सांपों से कसवाया जाए, बिच्छुओं से कटवाया जाए, इनका खून बहाया जाए, इनका पीप बहाया जाए, तो जो हुक्म है वो हुक्म पूरा करेंगे वो, या फालू नमायू महून, जिस चीज का भी उन्हें हुक्म दिया जाएगा वो करेंगे। अब सोचिए वो अनुशासन कहा जा रहा है कि बचाओ अपने को और अपने बच्चों को, अपने घर वालों को, यकीन ये हुक्म किसको दिया जा रहा है, वालिदैन को दिया जा रहा है कि अपने को भी बचाना है, अपने बच्चों को भी उस आग से बचाना है जिसका ईंधन इंसान बनेगा। तो ये जिम्मेदारी है माँ बाप की कि उनको इस बात की फिक्र करना है कि उनके बच्चे का ईमान सलामत रहे, उनके बच्चे का अकीदा सलामत रहे, वो उसको इतनी दीनी तालीम जरूर दे दें कि वो हलाल हराम समझ सके, जायज नाजायज जान सके, फर्ज फराइज को समझ सके, वाजिबात को समझ सके, क्या करना है क्या नहीं करना, दुनिया में क्यों उसको भेजा गया, ये दुनिया क्यों बनाई गई, मरने के बाद क्या होना है, हिसाब और किताब किस तरह लिया जाएगा, ये सारे मसाइल उसको बताना ये माँ बाप की जिम्मेदारी है। अगर वो नहीं बताते हैं तो वो अपने बच्चे के साथ जुल्म करते हैं और अपने बच्चे को गोया आग में झोंकने का काम करते हैं, तो उससे बढ़कर जालिम बाप कौन हो सकता है। मैं तो कहता हूँ कि वो फरिश्तों के बारे में कहा जाए कि बड़े सब्दिल होंगे, मैं तो कहूँगा ऐसा बाप बड़ा सब्दिल है कि वो अपने बच्चे को अपने हाथ से झोंक रहा है जहन्नम की आग में, ईंधन बना रहा है जहन्नम का, क्यों, इसलिए कि उसने ये इंतजाम ही नहीं किया, उसको ख्याल ही नहीं आया कि दुनिया से जाना भी है और इंसाब किताब होना भी है, उसने कभी फिक्र नहीं की बच्चे का अकीदा क्या है, कहीं शिर्क में मुब्तला तो नहीं है, कहीं उसके अंदर कोई ऐसा ख्याल तो नहीं आ रहा है कि उसका अकीदा उसे डगमगाने लगे, आया वो नमाज पढ़ता है कि नहीं पढ़ता, और अगर पढ़ता भी है तो नमाज कैसे पढ़ी जाती है, उसका तरीका उसे मालूम है कि नहीं मालूम है, उसे मालूम है मुस्लिम का तरीका, वो नापाक हो जाता है, उसको नहाने की जरूरत है लेकिन उसे कुछ उसका तरीका नहीं, वो बस वही पानी डाल लेता है, वो नहा के पानी नहीं डालता, वो कुली नहीं करता, उसका गुस्ल नहीं होता, अब जो नमाजें पढ़ रहा है क्या वो नमाजें होंगी उसकी, तो ये जिम्मेदारी किसकी थी, क्या वो मासूम बच्चे की थी। हदीस शरीफ में आता है
كل مولود يولد على الفطرة فأبواه يهبدانه أو ينصرانه أو يمجسانه. कि हर बच्चा फितरत सलीमा लेकर दुनिया में आता है, लेकिन बाबा उसके माँ बाप यहूदी उसको यहूदी बना देते, और यहूदी या उसको नसरानी बना देते, और मजूसी या उसको मजूसी बना देते हैं. तो जिम्मेदारी किसकी थी? यहूदी बनाना, नसरानी बनाना, मजूसी बनाना. ये तालीम के नतीजा है जो तालीम आप देते हैं. अगर आप उसको वो तालीम देते हैं उसका मजहब नसरानी हो जैसा हो जाए, या उसका मजहब यहूदी हो जैसा हो जाए, या उसका अकीदा मजूसी हो जैसा हो जाए, तो उसको मजूसी किसने बनाया, यहूदी किसने बनाया, नसरानी किसने बनाया? अल्लाह ताला ने ईमान की हालत में पैदा किया था, कलमे के साथ उसको पैदा किया था, सही अकीदे के साथ उसको दुनिया में भेजा था, और आपने क्या किया? आपने उसको यहूदी बना दिया, आपने उसको नसरानी बना दिया. मैं यहाँ नाम नहीं लूंगा. और क्या बना दिया आपने? क्योंकि यहाँ का जो निजाम है, जो सिस्टम है, यहाँ के जो स्कूल खोले जा रहे हैं, जो उसका निशाब राइज किया जा रहा है, जो उसका निजाम कायम किया जा रहा है, और जो मंसूबे और अजाइम है यहाँ के हुकूमतों के, यहाँ की सरकार के, क्या आपका बच्चा उसके बाद मुसलमान बाकी रह पाएगा? अगर आपने उसकी तालीम के घर में इंतजाम नहीं किया, अगर आपने उसको कुछ देर के लिए मदरसे में नहीं भेजा, अगर आपने किसी हाफिज या किसी आलिम की सोहबत में कुछ देर उसको नहीं रखा, तो क्या वो मुसलमान बाकी रह पाएगा? कतई तौर पर बाकी. नबियों का बोला एक सिलसिला है, उस नबी के बारे में कहा जाता है कि जब उस नबी की वफात का वक्त करीब आया तो उन्होंने क्या किया? इद हज़रा याकूब अल-मौत इद क़ाला लिबनी, तो उन्होंने अपने तमाम बेटों को जमा किया. उन बेटों ने यूसुफ अलैहिस्सलाम की नबी है, अपने बेटों को जमा कर रहा है. जब बिना नबी के जो बेटे होंगे वो भी कैसे होंगे? वो भी बड़े पाए होंगे, वो भी बड़े अल्लाह वाले होंगे. लेकिन सबको जमा किया. उसके बाद क्या कहा? मा ताबुदून मिन बादी, मेरे बाद यानी मेरे दुनिया से जाने के बाद मुझे ये बताओ कि तुम किसकी बंदगी करोगे. कालू, तो नबी के बेटे थे, उन्होंने एक सवाल होकर कहा, नाबुदु इलाहका, हम आपके माबूद की बंदगी करेंगे. इलाहका व इलाहा आबाई, और आपके बाप दादा के जो माबूद थे उनकी बंदगी की बंदगी करेंगे. यानी इब्राहिम के माबूद की, इसहाक के माबूद की, इस्माइल के माबूद की. तो قالوا نعبد إلهك وإله آبائك إبراهيم وإسماعيل وإسحاق إله واحد, और वो एक ही माबूद है. ونحن له مسلمون, और हम उसके आगे झुकते हैं, हम उसके दावेदार हैं, हम उसके इताअत शार हैं, वफादार हैं. तो एक नबी दुनिया से रुखसत होने से पहले पहले अपनी औलाद की तरफ से ये इत्मीनान कर रहा है कि कहीं ऐसा ना हो कि मेरे दुनिया से जाने के बाद ये किसी और चक्कर में पड़ जाए और इनका अकीदा खतरे में पड़ जाए. तो क्या हमारी आपकी जिम्मेदारी नहीं है? जब एक नबी जिसको यकीन होगा कि उसकी औलाद भटक नहीं सकती, गुमराह नहीं हो सकती, क्योंकि नबी की औलाद के साथ भी अल्लाह ताला के खुसूसी मामला होता है, लेकिन उसके बाद वो नबी ये इत्मीनान करना चाहता है, अपने सामने मरने से पहले वो ये कहवा लेना चाहता है, ये अहद उनसे करा रहा है, ये वादा उनसे ले रहा है कि मेरे जाने के बाद तुम्हें उसी अल्लाह की इबादत करना है जिसकी मैंने इबादत की, जिसकी इबादत इब्राहिम ने की, जिसकी इबादत इस्माइल ने की, जिसकी इबादत इसहाक ने की. वो नबी इतना डर रहा है, और हम आप कितने इत्मीनान से सो रहे. कभी ख्याल नहीं आता कि बच्चे की तरफ से रात को जब बच्चा आए पढ़कर आए स्कूल से, तो पूछे उसके अकीदे के बारे में, कहीं ऐसा तो नहीं कि उसका अकीदा अपने दोस्तों के साथ, अपने गैर मुस्लिम दोस्तों के साथ, गैर मुस्लिम स्कूल में पढ़ने की वजह से, गैर मुस्लिम समाज में रहने की वजह से, कहीं उसके अंदर वो अकीदा सराय तो नहीं कर रहा है? कौन बाप है हमें से जो शाम को सोने से पहले अपने बेटे से ये पूछता हुआ अकीदे के बारे में? मैं नहीं समझता कि लाखों में एक बाप भी ऐसा मिलेगा जो अपने बेटे की तरफ से ये इत्मीनान करेगा, जबकि वो नबी इत्मीनान कर रहा है जाने से पहले. तो ये जिम्मेदारी किसकी थी? जब आप ये जिम्मेदारी अदा करेंगे अपने बच्चों की, तब आपको सही बच्चे मिलेंगे, तब आपके बच्चे होंगे जो फरमा बरदार होंगे, तब आपके बच्चे होंगे जो आपके बुढ़ापे में काम आएंगे. वरना आज हर जगह यही रोना रोया जा रहा है कि साहब बच्चे नालायक थे, बच्चे पहचानते नहीं, बच्चे बदतमीज हैं, बच्चे बेअदब हैं, बच्चे गुस्ताख हैं, बच्चों को हमसे कोई मतलब नहीं, बूढ़े माँ बाप से.
अभी आज जो मैंने पढ़ी थी वो कला अरबूला अल्लाह ताला ने ये फैसला कर दिया, ये हुक्म दे दिया कि अल्लाह ताला कि तुम्हें बंदगी सिर्फ और सिर्फ खुदा की करना है। अब उसके बाद वही वालिदैन एहसाना और वालिदैन के साथ दूसरे सलूक करना है। अल्लाह ताला अपने जिक्र के साथ फौरन किसका जिक्र कर रहा है, वालिदैन का कर रहा है। वही वालिदैन एहसाना, सब अपने माशरे को देखिए और कुरान करीम की इस आयत पर गौर कीजिए, इस तफसील पर गौर करिए कि अल्लाह ताला अपनी इबादत को बहुत हल्के से बयान कर रहा है। सिर्फ इतना कि अल्लाह ताबुदु इल्ला इया, छोटी सी एक आयत में इतना कह दिया, एक टुकड़े में इतना कह दिया, लेकिन वालिदैन का जब जिक्र हो रहा है तो इतनी तफसील के साथ, क्योंकि अल्लाह ताला खालिकुल गैब है, वो जानता था कि कैसे कैसे लड़के पैदा होंगे, कैसे कैसे नाफरमान बच्चे पैदा होंगे, क्योंकि वो जानता था कि उनको सही तरबियत नहीं दी जाएगी, उनका सही जहन नहीं बनाया जाएगा, उनके अंदर खुदा का डर नहीं पैदा किया जाएगा, उनको वालिदैन की अज़मत का एहसास नहीं होगा। ये सब अल्लाह ताला जानता था, इसीलिए तफसील के साथ वालिदैन के इस अज़मत को और वालिदैन के एहसान को बयान कर रहा है। तो वबिल वालिदैन एहसाना, वालिदैन के साथ उसने शुरू, इम्मा यबलुगन्ना इंदकल किबरा अहदुहुमा, जब वो दोनों या उन दोनों में से एक बुढ़ापे को पहुंचे, तो उनसे उफ भी न करना, शायद सबसे हल्का लफ्ज होता है उफ, ये इसमें नाफरमानी नहीं है, बगावत नहीं है, बदतमीजी नहीं है, लेकिन ये जरूर इजहार हो रहा है कि आपकी ये बात दुरुस्त नहीं है, ये मौका नहीं था। तो ऐसे मौके पे आदमी बहुत अदब के साथ मुंह से इतना तो निकलता ही है कु या उफ, उफ उस उफ से भी मना किया जा रहा है। फला तकुल लहुमा उफ, चाहे वो जैसी बात कहे तुम्हें जितनी बुरी लगे, चाहे तुम जितना दिल में सोचो, दिल में तो खैर पकड़ नहीं, दिल में चाहे जितना सोचो कि 80-90 साल की उम्र के हो गए हैं, ये 40-50 साल पहले की दुनिया देखे हुए हैं, अब जमाना कहाँ जा रहा है, हालात कहाँ से कहाँ पहुँच गए हैं, कैसी कैसी जरूरतें हैं, वक्त का क्या तकाजा है, मसाइल कितने बढ़ गए हैं, ये उसी 40-50 साल पुरानी बातें कर रहे हैं। दिल में ख्याल आना अलग चीज है, लेकिन जुबान पर उसका इजहार नहीं होना चाहिए। वला तनहरहुमा, और उनको कभी झिड़कना नहीं। बात इतनी काफी थी कि बलात्कार उत्पीड़न, लेकिन आगे देखिए कितनी तफसील से इसकी वजाहत की जा रही है, क्योंकि ये होना है और हो रहा है। बलात्कार और उनको झिड़कना नहीं, फिर देखिए वकुल्लहुमा कौलन करीमा, और उनसे बड़े अदब के साथ बात करना, जरा भी बेअदबी जाहिर ना हो। उसके बाद अगला हिस्सा देखिए, ऐसा अक्सर होता है कि बड़े से बड़ा मुझी बर्तन बनता बात तो अलग से कर रहा है, नरमी से कर रहा है, मोहब्बत से कर रहा है, लेकिन खड़ा इस तरह है कि खड़े होने में अदब का इजहार नहीं हो रहा है, खड़े होने में अदब का इजहार नहीं हो रहा है, लहजे में अलग का इजहार नहीं हो रहा है। तो फरमाया हुआ फिर लहुमा जना हजुल्ली मिनर रहमा, न्याजमंदी और आजिदी के साथ छुप कर खड़े हो रहे, यानी बात से जब आप बात कीजिए उफ भी नहीं कहना है, छिड़कना भी नहीं है, लहजे में अदब भी होना है, लेकिन जब खड़े होइए तो उससे भी अदब का इजहार। और अरबी तफासीर में आता है वाफिज लौना जना हसुल का माने कि इतनी नरमी से बात करना कि तुम्हारे माँ बाप मतलब उनकी हिम्मत पड़े कि जो चाहे वो कह सके, वरना ऐसा होता है कि बेटा जब बात करता है तो बाप वैसे ही सहम जाता है, इसके जो खड़े होने का अंदाज है इसके तेवर सही नहीं है। जब इस तरह मेरे सामने खड़ा हो रहा है, सीना तान के खड़ा हो रहा है, गर्दन अकड़ा के खड़ा हो रहा है, आंखों में आंखें डाल के मुझसे बात कर रहा है, खड़े होने में कहीं तवाजो नहीं है, खड़े होने में कहीं इशारा नहीं है,
खड़े होने में कहीं शफ़क़त और प्यार और मोहब्बत नहीं है, खड़े होने में कहीं ये एहसास नहीं कि मैं बेटा हूँ और ये मेरे बाप है, तो अगर मैं इनसे कोई बात कहूंगा तो ये मेरी बात क्या मानेगा। तो बाप की हिम्मत जवाब नहीं आती है, बाप कहने की हिम्मत नहीं कर पाता है, लिहाजा वो खामोश रह जाता है। तो बाप बेटे से, बूढ़ा बाप जो रिटायर हो चुका है, जिसकी आमदनी के कोई जरिया नहीं है, वो घर में आप पर एक तरह से बोझ है, खांस भी रहा है, बीमार भी है, आप उसका इलाज भी करा रहे हैं, अब उसको अगर कुछ खाने का दिल चाह रहा है और उसने बेटे को आवाज दी और बेटा झंझनाता आया, हाँ पूजा, वो बेचारा अपनी ख्वाहिश वहीं दिल में लेके बैठ जाए, नहीं कह पाएगा, क्योंकि जब आप बोल रहे होंगे तब आपको अंदाजा होगा, आपको भी अंदाजा नहीं होगा, जब आप बिल्कुल मासूर होंगे, जब आप खुद से बहाने पेशाब के नहीं जा सकेंगे, आप पूरी तरह अपनी औलाद के रहमो करम पर होंगे कि वो चाहे आपको भाई बाहर भेजे और चाहे आपको इससे पलट कर लिटाए, ऐसी सूरत में बाप का, बाप के दिल की जो कैफियत होती है, बाप की जो हसासियत होती है, वो बहुत बढ़ चुकी होती है, वो बहुत बढ़ चुकी होती है, उसको पूरा पूरी वो तारीख याद होती है कि किस तरह आप उसने आपको पाला था, कैसे कैसे आपने ख्याल रखा था, लेकिन अब उसी जगह वो आ गया, कल जिस तरह वो आपको पेशाब पखाना कराता था, आज आप का पेशाब पखाना वो कराने जा रहा है बेटा, तो बाप की हिम्मत नहीं पड़ती जब बेटे को वो इस तरह खड़े देखता है, जरा अकड़े हुए, तने हुए, सब लहजे में बात करते हुए, तो वो कहना भी अगर चाहते हैं कि मुझे एक फांस आम की खाइश हो रही है तो नहीं कर पाता, तो बुलाता है और बेटा जब आता है खड़ा होता है और पूछता है क्या पूजा, तो वो कहते जी कुछ, क्यों समझता है कि अभी मैंने कहा और फट से कोई सब बात कह देगा, जो अंदाज है कहेगा हम आपको आम ही फिक्र रहती है, अभी आप बखाना करके आए हैं, दस खा रहे हैं, आम की लगी हुई आपसे, फिर आप खाएंगे फिर बखाने जाएंगे, परेशान कर दिया आपने, तो बाप सहम के रह जाता है बेटे के खड़े होने के अंदाज से, वहीं से समझिए बेटी का सवाल शुरू हो जाता है, बेटी की जो बुलंदी उसको जो मिलना थी वो इस बाप के दिल के दुखने से वो बुलंदी उसके सवाल में बदलने लगती है। तो हमको ये भी सोचना है, आज हमारे समाज में ये शिकायतें बहुत है, औलाद के सिलसिले में बहुत है, जहाँ जाइए यही सुनने को मिलता है, तो वजह वही है कि माँ बाप ने भी सही तरबियत नहीं की, माँ बाप ने भी उस तालीम का इंतजाम नहीं किया जो तालीम उनको खुदा से डरा सकती थी, जो उनको बाप के हुकूक याद दिला सकती थी। तो ये चंद बातें जो कुरान करीम की इस मुनासबत से, कुरान करीम की आयात की रोशनी में आपके सामने रखना मैंने ज़रूरी समझा, वो मैंने आपके सामने रख दी, और चूँकि वक्त बहरहाल बहुत हो चुका है, मुझे भी जाना है और अभी दस्तारबंदी का भी सिलसिला बाकी है, तो मैं अपनी बात इस पर ख़त्म करता हूँ और आप हज़रात से दुआ की दरख्वास्त करता हूँ, वाकिर का आह्वान अलहमदिल्ला के रब्बिल आलमीन।